अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू द लेक्चर नंबर 23 फॉर द सब्जेक्ट ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम्स। लेट्स हैव अ लिटल रीकैप अबाउट आवर प्रीवियस लेक्चर। इन आवर प्रीवियस लेक्चर वी डिस्कस्ड दैट डेडलॉक इज अ सिचुएशन दैट रिजल्ट्स इन हाल्टिंग ए सिस्टम। नाउ दिस सिचुएशन अराइजेज ड्यू टू द कंपटीशन अमंग डिफरेंट प्रोसेसेस फॉर द रिसोर्सेज। Some processes are holding resources and requesting for the new resources, and these new resources may be allocated to some other processes that are in turn waiting for some other resources. So this is basically a deadlock situation. In this lecture, we will discuss that how we can characterize deadlock, and we call it as deadlock characterization, and then we will discuss resource allocation graph and how it can help us to identify whether the system is in deadlock or not. Now, what is deadlock characterization? Deadlock characterization can be defined as the terms and conditions that need to be fulfilled for a deadlock to occur. So, a system can enter into a deadlock state if following फोर कंडीशंस होल्ड साइमल्टेनियसली, यानी ये जो मैंने चार कंडीशंस लिखी हैं, अगर ये चारों की चारों कंडीशंस फुली सेटिस्फाइड होंगी तो आपका सिस्टम डेडलॉक स्टेट में चला जाएगा, और अगर इनमें से एक कंडीशन भी सेटिस्फाई नहीं करती तो सिस्टम डेडलॉक स्टेट में नहीं जाएगा। फॉर एग्जांपल, द कंडीशन म्यूचुअल एक्सक्लूजन इज ट्रू, द कंडीशन होल्ड एंड वेट इज ट्रू, नो प्रीम्प्शन इज ट्रू, बट there is no circular weight, so your system can eventually move out of the deadlock situation or will probably not enter the deadlock situation. Now let us discuss these conditions one by one. Now what is mutual exclusion? If you remember, I used a word mutex in the process synchronization article, so this is the same word. That is mutual exclusion. In mutual exclusion, only one process can hold a resource at a time. Or in other words, you can say that there should be a resource that can only be held by one process at a time. Or in other words, there may be at least one resource that is actually in non-shareable mode. सो अगर आपके पास इस तरह के रिसोर्सेज हैं जो नॉन शेयरेबल हैं या नॉन प्रीमटेबल हैं, या उनके आपके पास क्वांटिटी जो है वो लिमिटेड है, तो आप कह सकते हैं कि आपका सिस्टम डेडलॉक में कंडीशन डेडलॉक में मूव कर सकता। सो इफ योर रिसोर्सेज नॉन शेयरेबल, प्रोसेसेस विल बी रिक्वेस्टिंग फॉर इट बट विल नॉट बी गेटिंग इट। However, if the resource is shareable, the mutual exclusion condition will simply not hold. तो आप कह सकते हैं कि आपके पास प्रिंटर है, सी डी राइटर है या स्कैनर है, ये सारे नॉन शेयरेबल रिसोर्सेज हैं, तो इस पर म्यूचुअल एक्सक्लूजन कंडीशन जो है वो होल्ड कर सकती है। लेकिन अगर आप रैम की बात करें तो वो ऑलरेडी एक शेयरेबल रिसोर्स है, उसको प्रोसेस रिक्वेस्ट करते जाएंगे, उस पर एलोकेशन उनको मिलती जाएगी, सो म्यूचुअल एक्सक्लूजन विल नॉट होल्ड। So if your resources are not shareable or rather shareable, the processes would not be prevented from using the resource. Process unko use kar sakenge. For example, single printer. If you have a single printer, that is absolutely non-shareable resource. Then we have hold and wait condition. Now what is hold and wait condition? A process holding at least one resource is waiting to acquire additional resource held by other process. For example, हम इसका typical scenario draw करते हैं। For example, ये मेरे पास एक process है, इसको मैं कहता हूँ P1। इसी तरह मैं कहता हूँ कि यहाँ पर मेरे पास एक और process है जिसको मैं कह देता हूँ कि ये P2 है। Then let's suppose I have a resource R1 and I have a resource
R2. There is a resource R1 and there is a resource R2. Now both R1 and R2 are non-shareable. हमने इनको नॉन शेयरेबल क्यों किया? क्योंकि हमने म्यूचुअल एक्सक्लूजन या म्यूचुअल एक्सक्लूजन कंडीशन को भी तो ट्रू करना है. डेडलॉक तभी अकर करेगा जब कंडीशन नंबर वन म्यूचुअल एक्सक्लूजन ट्रू होगी, जब कंडीशन नंबर टू होल्ड एंड वेट ट्रू होगी. तो इसलिए हमने इन रिसोर्सेज को नॉन शेयरेबल मूड में रखा. लेट्स सपोज जो रिसोर्स आर वन है ये हमने एलोकेट किया हुआ है प्रोसेस पी वन को. यू कैन राइट दैट रिसोर्स आर वन इज ऑलरेडी एलोकेटेड टू प्रोसेस पी वन. सिमिलरली द रिसोर्स पी टू इज एलोकेटेड टू रिसोर्स आर टू. नाउ लेट्स सपोज द प्रोसेस पी वन रिक्वेस्ट फॉर रिसोर्स आर टू. नाउ दिस इज ए रिक्वेस्ट. अब अगर आप इस सिनेरियो को देखें, नाउ पी वन इज होल्डिंग ए रिसोर्स एंड इज रिक्वेस्टिंग फॉर अनदर रिसोर्स. दिस इज बेसिकली होल्ड एंड वेट. सिमिलरली प्रोसेस पी टू हैज इनिशिएटेड ए रिक्वेस्ट फॉर द रिसोर्स आर वन. सो दिस इज अगेन द सेम सिचुएशन दैट पी टू इज होल्डिंग ए रिसोर्स आर टू बट पी टू इज रिक्वेस्टिंग फॉर द रिसोर्स आर वन. सो दिस इज बेसिकली होल्ड एंड वेट कंडीशन. नाउ ए प्रोसेस कैन होल्ड मल्टीपल रिसोर्सेज. प्रीवियस एग्जाम्पल में तो हमने एक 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 ही रिसोर्स होल्ड करवाया ना, लेकिन ऐसा हो सकता है कि एक प्रोसेस के पास तीन रिसोर्सेज हों और दो रिसोर्सेज की वो रिक्वेस्ट कर रहा हो. सो दिस कंडीशन विल आल्सो बी होल्ड एंड वेट. और सिमिलरली जिन रिसोर्सेज की वो रिक्वेस्ट कर रहा है या जिन प्रोसेसेस से वो रिक्वेस्ट कर रहा है, वो प्रोसेस भी मल्टीपल रिसोर्सेज को होल्ड एंड वेट कंडीशन में प्लेस कर सकते हैं. सो दिस इज होल्ड एंड वेट. नेक्स्ट वी हैव नो प्रीम्प्शन. फॉर डेडलॉक योर रिसोर्सेज शुड बी इन नॉन प्रीम्प्टेबल मूड. सो व्हाट डू वी मीन बाय नो प्रीम्प्शन? ए रिसोर्स कैन ओनली बी रिलीज्ड वॉलंटरिली बाय द प्रोसेस आफ्टर द प्रोसेस हैज कंप्लीटेड इट्स एग्जीक्यूशन. यानी आप सिंपल वर्ड्स में कह सकते हैं कि आपके पास ऐसे रिसोर्सेज हो जिनको आप प्रीम्प्ट नहीं कर सकते, नॉन प्रीम्प्टेबल रिसोर्स हो. सो क्या होगा कि आप इन रिसोर्सेज को स्नैच या डीएलोकेट नहीं कर सकेंगे बाय फोर्स. इंस्टेड जब एक प्रोसेस अपनी एग्जीक्यूशन फिनिश कर देगा तो वो अपने रिसोर्सेज को रिलीज कर देगा और वो फिर दूसरों के लिए अवेलेबल हो जाएंगे. सो इन अदर वर्ड्स यू कैन से दैट ए रिसोर्स कैनॉट बी प्रीम्प्टेड फ्रॉम ए प्रोसेस बाय फोर्स. सो दीज थ्री कंडीशंस मस्ट बी ट्रू फॉर डेडलॉक टू कर. एंड नाउ वी हैव अनदर कंडीशन दैट इज नोन एज द सर्कुलर वेट. नाउ व्हाट इज सर्कुलर वेट? ए प्रोसेस इज वेटिंग फॉर द रिसोर्स हेल्ड बाय द सेकेंड प्रोसेस. सो दिस इज वर्चुअली द सेम दैट इज होल्ड एंड वेट. Now the second process is waiting for a resource held by the third process. This is again hold and wait. And similarly the third process is waiting for a resource that is held by another process. And this goes on in the form of a circle. So you can say that first process is waiting for the resource held by the second process. Second process wait kar raha hai aise resource ke liye jo third process ke paas hai. और थर्ड प्रोसेस ऐसे रिसोर्स के लिए वेट कर रहा है जो फोर्थ प्रोसेस के पास है, और फोर्थ प्रोसेस ऐसे रिसोर्स के लिए वेट कर रहा है जो प्रोसेस वन के पास है. दिस इज सर्कुलर वेट. सो मैथमेटिकली आप इसको ऐसे देख सकते हैं कि देयर एग्जिस्ट ए सेट ऑफ प्रोसेसेस रेंजिंग फ्रॉम पी नॉट टू पी एन. सो ऑल दीज प्रोसेसेस आर इन वेटिंग प्रोसेस. नाउ हाउ दे आर वेटिंग? पी नॉट इज वेटिंग फॉर अ रिसोर्स हेल्ड बाय पी वन. दिस इज होल्ड एंड वेट. P1 is waiting for a resource held by the process P2. This is hold and wait. Pn minus 1 process is waiting for a resource that is held by Pn. This is again hold and wait. And Pn is waiting for a resource held by the process
पी नॉट, सो दिस इज सर्कुलर वेट, यानी सर्कल में आप मूव कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल इसका हम सिनेरियो ड्रॉ कर लेते हैं, ये लेट्स सपोज मेरे पास तीन प्रोसेसेस हैं, मैं कहता हूँ कि ये मेरे पास प्रोसेस वन है, ये मेरे पास प्रोसेस टू है और ये मेरे पास प्रोसेस थ्री है। मैं इनको डेजिग्नेट कर लेता हूँ, वी हैव प्रोसेस वन, वी हैव प्रोसेस टू एंड वी हैव प्रोसेस थ्री। नाउ लेट्स सपोज वी हैव ए रिसोर्स आर वन, नाउ दिस रिसोर्स इज एलोकेटेड टू प्रोसेस पी वन। नाउ आर वन इज एलोकेटेड टू प्रोसेस पी वन। सिमिलरली वी हैव अनदर रिसोर्स दैट इज आर टू। नाउ आर टू रिसोर्स इज एलोकेटेड टू प्रोसेस पी टू। Similarly, we have a third resource that is R3. Now this resource R3 is allocated to process P3. This is a simple scenario कि हमने simply resources को allocate कर दिया। अभी hold and wait की condition नहीं आई, so you can say that circular wait is a special case of hold and wait. Now let's suppose the process P1 requests for the resource R2. Now this is hold and wait. P1 is holding resource R1 and requesting for resource R2 that is held by the process P2. Now this is request. Similarly, process P2 is holding the resource R2 and requesting for the resource R3. Now this is again hold and wait. The process P2 is holding the resource 2 and requesting for the resource 3. Now let's suppose the process P3. Process P3 is requesting for the resource R1. Now this is another hold and wait, that process 3 is holding resource 3 but is requesting for the resource hold by the process P1. Now this is circular wait, ke ye jitne bhi processes hain inke paas apne resources bhi hain lekin ye dusre resources ki request bhi kar rahe hain circular manner mein, ke last process jo hai wo first process ke resource ko request kar raha hai. Now this is the circular wait condition. Next we have the resource allocation graph method. Now why we use the resource allocation graph? Resource allocation graph can be used to describe deadlock situations more clear. Now what is a graph? A graph has two things, what is vertices and the other is edges. In resource allocation graph there are two types of vertices. One type of vertices is used to designate processes. So you can say that there are process vertex that represents a process. We can have a set of processes. Then we have a resource vertex. A resource vertex represents a resource. We can have finite set of resources. Next we have two types of edges. One is the request edge and one is the assignment edge or allocation edge. Now what is the request edge? Now these edges are directed, yani inki direction hai. Agar hamare paas koi aisa edge exists karta hai jisme jo direction hai arrow ki wo process se resource ki taraf hai, so we can say that process is requesting for a resource. Now what is assignment edge? Agar hamare paas aisa directed edge hai jo ke resource se process ki taraf hai, to hum keh sakte hain ke resource jo hai wo humne kisi process ko allocate kiya. For example,
here are few symbols that we use in this. Now here are different symbols that we can use in the source allocation graph. For a process we will use a circle symbol, for a resource we will use a rectangular symbol, but we can have different instances of a resource. Now what do we mean by instances? For example, we have four printers. Now the resource type is printer and its instances are four. सिमिलरली जैसे हमने प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस किया कि हमारे पास तीन सी डी आर डब्ल्यू हैं, सो सी डी आर डब्ल्यू इज़ ए रिसोर्स टाइप एंड थ्री आर द इंस्टेंसेज, सो द नंबर ऑफ रिसोर्सेज ऑफ ए सिंगल टाइप आर नोन एज इंस्टेंसेज. देन वी हैव रिक्वेस्ट इंस्टेंस. अगर आप देखें तो यहाँ पर सबसे पहले एक प्रोसेस है और एक हमारे पास क्या है, रिसोर्स. सो जब भी हमारे पास एज की डायरेक्शन प्रोसेस से रिसोर्स की तरफ होगी, इट मींस प्रोसेस इज रिक्वेस्टिंग फॉर द रिसोर्स. सिमिलरली अगर हमारे पास डायरेक्शन रिसोर्स से प्रोसेस की तरफ होगी, इट मींस रिसोर्स इज करंटली एलोकेटेड टू द प्रोसेस. अच्छा, अगर हम इस डायग्राम पर आए तो इसमें भी मैंने यही सिनेरियो फॉलो किया. बिकॉज आर वन इज एलोकेटेड टू प्रोसेस पी वन, सो द एज इज फ्रॉम आर वन टू पी वन. Now P1 requests for the resource, so the edge direction is from the process to the resource. So इसी चीज़ को मैंने follow किया. अब यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि जो arrow है वो एक box से process की तरफ जा रहा है. So it means that के resource की जो एक instance है वो process को allocate है, सारी की सारी चार instances allocate नहीं है. और अगर आप इस scenario को देखें तो यहाँ पर हमारे पास सारी की सारी सिंगल इंस्टेंस रिसोर्सेस थे. लेकिन अगर मल्टीपल इंस्टेंस रिसोर्सेस होते तो हम उसके बॉक्स से एलोकेशन करते. फॉर एग्जांपल हमारे पास ये रिसोर्स होता और इस रिसोर्स की दो इंस्टेंसेस होती, और अगर हमने इस इंस्टेंस को एलोकेट करना होता किसी प्रोसेस को तो हमारे एज की डायरेक्शन ये होनी थी कि हमने ये इंस्टेंस एलोकेट कर दी. So it means that we have allocated an instance to the process. So let's take a look at the example. In this example, we have three processes P1, P2, P3, and we have four resources R1, R2, R3 and R4. Now, जो R1 resource है उसकी single instance है, R2 की two instances हैं, R3 की one instance है और R4 की three instances हैं. सो अगर आप यहाँ पर क्लेम एज और एलोकेटेड एज देखें तो P1 की डायरेक्शन R1 की तरफ है. नाउ व्हाट डज दिस मीन, व्हेन डायरेक्शन इज फ्रॉम प्रोसेस टू रिसोर्स इट इज़ ए रिक्वेस्ट. सो यू कैन से दैट प्रोसेस वन इज रिक्वेस्टिंग फॉर रिसोर्स वन. सिमिलरली प्रोसेस टू इज रिक्वेस्टिंग फॉर रिसोर्स थ्री. सेकेंडली अगर आप ये एज देखें जो रिसोर्स से प्रोसेस की तरफ जा रहा है, तो जब भी एज रिसोर्स से प्रोसेस की तरफ जाता है इसका मतलब क्या, दैट रिसोर्स इज एलोकेटेड टू द प्रोसेस. सो इट मीन्स दैट द सिंगल इंस्टेंस ऑफ R1 इज एलोकेटेड टू द प्रोसेस P2. सिमिलरली वन इंस्टेंस ऑफ R2 इज एलोकेटेड टू P1 एंड द अदर इंस्टेंस इज एलोकेटेड टू प्रोसेस P2. सिमिलरली द सिंगल इंस्टेंस ऑफ R3 इज एलोकेटेड टू P3 while the resource R4 is totally free, none of its instances is being used. अब हमारे पास ये रिसोर्स एलोकेशन ग्राफ है जो कि एक डेड लॉक स्टेट में है. अब डेड लॉक स्टेट में कैसे, P1 जो है वो R2 की एक इंस्टेंस को होल्ड पे और रिक्वेस्ट कर रहा है R1 के लिए. अब R1 जो है वो सिंगल इंस्टेंस प्रोसेस है और R1 एलोकेटेड है प्रोसेस P2 को. सिमिलरली R2 की जो एक इंस्टेंस है वो भी P2 को एलोकेटेड है. सो इट मीन्स दैट P2 इज होल्डिंग टू रिसोर्सेज. नाउ P2 इज वेटिंग फॉर द रिसोर्स R3 और रिक्वेस्टेड फॉर रिसोर्स 3, और रिसोर्स 3 की जो सिंगल इंस्टेंस है वो P3 होल्ड कर रहा है, और P3 इन टर्न रिक्वेस्ट कर रहा है R2 से रिसोर्स की. सो इट मीन्स दैट दिस होल प्रोसेस इज इन डेड लॉक स्टेट. तो अगर आप यहाँ पर वही कंडीशंस देखें,
R3 नॉन शेयरेबल है, R2 की कोई इंस्टेंस रिमेनिंग नहीं है और एडिशनली नॉन शेयरेबल है। हर प्रोसेस के पास एक रिसोर्स होल्ड स्टेट में भी है और एक रिसोर्स के लिए वो वेट भी कर रहा है, और तीसरा प्रीम्पशन भी हम नहीं कर सकते, और फोर्थ सर्कुलर वेट है। P1 इज़ वेटिंग फॉर रिसोर्स R1, P2 इज़ वेटिंग फॉर रिसोर्स R3 एंड P3 इज़ वेटिंग फॉर रिसोर्स R2 वाइल दिस रिसोर्सेज आर हेल्ड बाय अदर प्रोसेसेस। नाउ दिस इज़ ए क्लासिकल एग्जांपल ऑफ डेडलॉक। अब इस एग्जांपल को देखें, अब यहाँ पर हमारे पास डेडलॉक नहीं है। अब वो डेडलॉक किस तरह से नहीं है? वी हैव फोर प्रोसेसेस P1, P2, P3 और P4। P1 जो है उसके पास रिसोर्स R2 है और वो रिक्वेस्ट कर रहा है रिसोर्स R1 के लिए। अब R1 की जो दो इंस्टेंसेस हैं, एक एलोकेट हमने की है प्रोसेस P2 को और एक हमने एलोकेट की है प्रोसेस P3 को। इसी तरह P3 जो है वो रिक्वेस्ट कर रहा है R2 के लिए और R2 की जो इंस्टेंस है वो हमने P4 को एलोकेट किया। अब अगर आप देखें तो P2 भी कोई नया रिसोर्स रिक्वेस्ट नहीं कर रहा, P4 भी नया रिसोर्स रिक्वेस्ट नहीं कर रहा। इट मीन्स दे आर होल्डिंग द रिसोर्सेज बट दे आर नॉट इन ए वेटिंग स्टेट। सो यहाँ पर ऐसा सिनेरियो हो सकता है कि प्रोसेस P2 अपनी एग्जीक्यूशन फिनिश करे और R1 रिलीज कर दे। जैसे ही R1 रिलीज होगा तो P1 ने क्योंकि R1 के लिए रिक्वेस्ट की है, हम ये फ्री जो इंस्टेंस हुई है ये P1 को एलोकेट कर देंगे। अब P1 को जिस रिसोर्स की ज़रूरत थी वो भी उसे मिल गया, एक रिसोर्स और रेडी उसके पास था, तो अब क्या होगा, P1 अपनी एग्जीक्यूशन कंप्लीट कर लेगा और दोनों रिसोर्सेज को रिलीज़ कर देगा, R1 को भी और R2 को भी। अब R2 की एक इंस्टेंस फ्री हो गई, P3 रिक्वेस्ट कर रहा है R2 की इंस्टेंस के लिए, वो हम P3 को एलोकेट करेंगे। एक के लिए वो वेट कर रहा था, एक उसको ऑलरेडी एलोकेटेड था, उसको दोनों रिसोर्सेज मिल गए जिससे उसकी एग्जीक्यूशन कंप्लीट होगी। सो यू कैन से दैट दिस इज़ ए रिसोर्स एलोकेशन ग्राफ बट इट इज़ नॉट इन डेडलॉक स्टेट। इसको हम अनदर वे से देखें, सिमिलरली P4 है, P4 एक रिसोर्स होल्ड कर रहा बट इट इज़ नॉट वेटिंग फॉर अनदर रिसोर्स। सो सिंपली P4 कैन फिनिश इट्स एग्जीक्यूशन। जब P4 की एग्जीक्यूशन फिनिश हो जाएगी तो ये इंस्टेंस फ्री हो जाएगी। अब रिसोर्स R2 की एक इंस्टेंस बिजी होगी, एक इंस्टेंस फ्री होगी। अब क्या होगा, P3 जो है R1 की इंस्टेंस को होल्ड करके रखा हुआ और R2 की इंस्टेंस रिक्वायर कर रहा, तो जैसे ही ये इंस्टेंस फ्री होगी ये किसको एलोकेट हो जाएगी, P3 को। नाउ व्हेन दिस इंस्टेंस विल बी एलोकेटेड टू P3, P3 की रिक्वायरमेंट फुलफिल हो जाएंगी, वो किसी भी रिसोर्स के लिए वेट नहीं कर रहा होगा। सो P3 विल कंप्लीट इट्स एग्जीक्यूशन। सो जब P3 अपनी एग्जीक्यूशन कंप्लीट करेगा वो दो रिसोर्स इंस्टेंस रिलीज करेगा, एक R1 और एक R2। जब R1 रिसोर्स की एक इंस्टेंस फ्री हो जाएगी, इसके लिए P1 रिक्वेस्ट कर रहा, तो हम ये इंस्टेंस P1 को एलोकेट कर देंगे। सो P1 भी अपनी एग्जीक्यूशन फिनिश कर लेगा। सो दिस इज़ ए रिसोर्स एलोकेशन ग्राफ बट विदाउट डेडलॉक बिकॉज होल्ड एंड वेट कंडीशन इज नॉट सेटिस्फाइड हियर। देर आर टू प्रोसेसेस दैट आर नॉट फुलफिलिंग द होल्ड एंड वेट कंडीशन। हाउएवर इन द प्रीवियस एग्जाम्पल होल्ड एंड वेट कंडीशन भी थी, नो प्रीम्पशन भी थी, उसके बाद सर्कुलर वेट भी थी और म्यूचुअल एक्सक्लूजन भी थी। सो हम इस ग्राफ से क्या इन्फ्रेंस ले सकते हैं या क्या रिजल्ट्स दे सकते हैं? इफ ए ग्राफ हैज नो साइकल्स देन देर इज नो डेडलॉक। इफ ए ग्राफ हैज अ साइकिल देन देर आर टू आउटकम्स। इफ देर आर ओनली सिंगल इंस्टेंस रिसोर्सेज देन देर विल बी डेडलॉक। इफ देर आर सेवरल इंस्टेंसेज देन देर माइट बी डेडलॉक और नॉट। अगर आप इस एग्जाम्पल को देखें तो यहां पर ये सर्कल एग्जिस्ट कर रहा, ये आप P1 से R1 पे गए, R1 से P2 पे गए, P2 से R3, R3 से P3, P3 से R2 और R2 से P1। सो दिस इज सर्कुलर, सो इट इज़ ए डेडलॉक डिस्पाइट द फैक्ट दैट रिसोर्स R2 हैज़ टू इंस्टेंसेस। लेकिन अगर आप यहाँ पर आ जाएं,
अब यहाँ पर सर्कल तो है, पी वन गोज टू आर वन, आर वन गोज टू पी थ्री, पी थ्री गोज टू आर टू एंड आर टू गोज टू पी वन, बट वी हैव मल्टीपल इंस्टेंसेज एंड सेकेंडली द पी टू एंड पी फोर रिसोर्सेज आर नॉट फुलफिलिंग होल्ड एंड वेट कंडीशन, सो देयर एग्जिस्ट अ साइकिल बट देयर इज पॉसिबिलिटी दैट वी कैन सॉल्व दीज प्रॉब्लम्स इन सम ऑर्डर दैट देयर इज नो डेडलॉक. सो दिस वॉज द लेक्चर अबाउट डेडलॉक कैरेक्टराइजेशन एंड हाउ वी कैन अंडरस्टैंड वेदर द सिस्टम इज इन डेडलॉक स्टेट और नॉट विद द हेल्प ऑफ रिसोर्स एलोकेशन ग्राफ.